والسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد فقال الله تبارك وتعالى في القران المجيد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت ايدي الناس اما بعد محترم امیر جماعت اسلامی ہند مولانا سید جلال الدین اوری صاحب نائب امیر جماعت اسلامی ہند مولانا محمد جعفر صاحب دیگر ذمہ داران جماعت مولانا عبدالعزیز صاحب سابق نائب امیر جماعت اسلامی ہند جماعت اسلامی ہند حلقے آندھر پردیش و اڑیسہ کے ارکان کے اجتماع کے موقع پر شہر ورنگل میں اس منعقدہ خطاب عام میں شریک میرے وطن عزیز کے بھائیوں اور بہنوں میں آپ سب پر ہم پر اللہ کی سلامتی کی درخواست کرتا ہوں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو اپنے وطن عزیز کو اپنی سائے میں رکھے اور ہم سب کو امن چین سکون عطا فرمائے بھائیوں آپ جانتے ہیں کہ جماعت اسلامی ہند اس ملک میں گزشتہ 70 برس سے ایک اصولی تنظیم کی حیثیت میں ایک اسلامی نظریاتی تنظیم کی حیثیت میں اس ملک میں کام کر رہی ہے جماعت اسلامی ہند کی شناخت نہ صرف ہندوستان کے برادران وطن اور ملت اسلامیہ میں ہے بلکہ عالمی سطح پر جو اسلامی تحریکات اس وقت کام کر رہی ہے ہمارا احساس یہ ہے کہ یہ صف اول کی تحریک ہے اس نے دنیا کی تحریکات اسلامی کو ایک نیا رخ اور ایک نئی دشا عطا کی ہے ہم جس ملک میں زندگی گزار رہے ہیں یہاں کے ملک کے باشندوں کو ہم نے مختلف موقعوں پر مختلف حالات میں جب یہ ملک مختلف مسائل میں پھنستا رہا ہماری استطاعت بھر ہماری وسعت بھر ہم نے ان کی رہنمائی کرنے کی انہیں مشورے دینے کی انہیں قراردادیں ان تک پہنچانے کی ہمارے جذبات و احساسات کو پہنچانے کی ہم کوشش کرتے رہے ہیں دوسری جانب ہم اس ملک میں برادران وطن کو مخاطب جہاں کر رہے ہیں دوسری جانب برادران ملت سے بڑی عز و انکساری کے ساتھ برادرانہ انداز میں یہ بات کہتے رہے ہیں کہ مسلمان بھائیوں آپ اللہ تعالیٰ کے دین کے امین اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد دین کے وارث و جانشین ہو اس دنیا میں آپ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے دین کو پیش کرنے اور قائم کرنے کے لیے پیش قدمی کرنے کا وقت ہے ہمارا ایمان ہے کہ ہمارے وطن عزیز کو اور ساری دنیا کو اس وقت آپ کی ضرورت ہے آپ کے ایمان کی ضرورت ہے آپ کے اقدار کی ضرورت ہے آپ کے کردار کی ضرورت ہے آپ کی شخصیات کی ضرورت ہے آپ کی امانت و دیانت کی اس ملک کو ضرورت ہے اور من حیث الکل وہ تمام عوامل مل کے جسے ہم اسلام کہتے ہیں اسلام اس ملک کی اس وقت ضرورت ہے آپ کے علاوہ اس ملک کو رہنمائی کرنے والا کوئی حقیقی قائد کا نہیں ہے ہم بہت زور سے کہتے رہے ہیں ہم پورے اعتماد کے ساتھ کہتے رہے ہیں ہم پورے ایمانداری کے ساتھ اس ملک کو کہتے رہے ہیں اور برادران ملت کو گزشتہ 70 برس سے ہم پکار پکار کے کہتے رہے ہیں اٹھو اس ملک میں یہ ملک آپ کا منتظر ہے اس لیے منتظر ہے کہ اس ملک میں لوگوں نے ہر کارنر سے ہر زاویے سے ہر پہلو سے مذاہب کو پرکھا ہے نظریات کو پرکھا ہے سیاسی پارٹیوں کو پرکھا ہے اپرادھ کو دیکھا ہے خاندانوں کو دیکھا ہے سیاسی اتھل پتھل کو دیکھا ہے معاشیات اور سماجیات کو دیکھا ہے اور اس ملک میں پیدا ہونے والے امپورٹ کیے جانے والے نظریات کو دیکھا ہے
और यहाँ की रहने वाली इंसानियत, यहाँ के रहने वाले बाशिंदगान मुल्क इन मसाइल में इस वक्त इस तरह जूझ रहे हैं, इस वक्त इस तरह परेशान हैं कि इनको सुझाई नहीं दे रहा है कि इन मसाइल से निकलने का हल क्या है। मुझे याद आता है कि आज से गुज़िश्ता कोई 12-15 वर्ष पहले बिहार के इंतखाबात हो रहे थे। बिहार के इंतखाबात के वक्त में मिस्टर अटल बिहारी वाजपेयी जो सब प्रधानमंत्री थे, वो बिहार के इलेक्शन में इंतखाबात को मुखातिब संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि इस मुल्क से ईमानदारी खत्म हो गई। उन्होंने कहा कि इस मुल्क से ईमानदारी खत्म हुई। महान मुझे ख्याल हुआ कि भाई वाजपेयी जी के दिल में, जहन में, जबान पर ईमानदारी का लफ्ज आया कहां से? ये कौन सी डिक्शनरी का लफ्ज है ईमानदारी का? ये ईमानदारी तो वो है जिसका डंका आपके असनाफ ने इस मुल्क के कोने कोने में बजाया। उनकी ईमानदारी की खस्में खाई जाती थी, उनकी अमानत और दियानत की खस्में खाई जाती थी, उनकी इज्जत और शराफत की खस्में खाई जाती थी, उनके हवाले अमानतें की जाती थी, उन पर एतमाद किया जाता था। आज भी बड़े बड़े मुकामात पर जहां लोगों को जान का धोखा होता है, गाड़ियों को चलाने का मसला होता है, आपके हाथों का इंतखाब करते हैं और समझते हैं कि आप बड़े एतमाद लोग हैं। इस बेएतमादी के दौर में अमानत और दियानत का जनाजा जहां उठ रहा है, आप पर आज भी लोग एतमाद करते हैं कि आप अमीन और दियानतदार हैं। लेकिन बदकिस्मती यह है कि जिसके पास खजाना रखा हुआ है वही भूला हुआ है, उसे याद नहीं है कि उसके घर में कितनी बड़ी अमानत है। अल्लाह ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जानशीन बनाकर इस उम्मत पर बड़े एहसानात किए। इस उम्मत ने अपने भूल भलैयों में, अपनी जाती तर्ज जिंदगी में कुछ इस तरह से खलताओं पहचा है कि इस भंवर से निकलने का उसे मौका नहीं है। जमात इस्लामी इस मुल्क में 70 वर्ष से चीख चीख के कह रही है, बकौल हमारे मसूद जावेद हाशमी साहब के जो शेर मैं अक्सर कहता रहा हूँ, हम चीख चीख के कहते रहे कि आग लगी, चमन का पासबां बह रहा है, क्या किया जाए। हम उम्मत को एक तरफ से तो पुकार के कहते रहे, दूसरी तरफ से उम्मत के उन तमाम कामों को जो दाइयाना किरदार के हैं, अल्लाह की किताब को बरादराने वतन तक पेश करने के हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात मुबारका को इंसानियत की रहनुमाई के लिए पेश करने की है। जमात इस्लामी हिंद ने गुज़िश्ता 70 बरस के तवील सफर में उम्मत मुस्लिमा की जानिब से फर्ज किफाया के तौर पर उस हुज्जत की तकमील इस मुल्क में कर दी। हमने कुरान मजीद के 16 तरादीम इस मुल्क में किए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस प्यारी सीरत को जो इंसानियत के लिए सिवाय इसके कोई रास्ता नहीं है, हमें इस मुल्क की मुख्तलिफ जबानों में तकसीम करा तक उसकी ट्रांसलेशन करा के इस मुल्क में एक बड़ा दावती काम अंजाम दे रहे। कल तक जो दावत के मुखालिफ थे, आज अल्लाह करके इनका कुफर टूटा है और ये बात सामने आ रही कि हर आदमी इस वक्त दावत दीन और दाइयाना किरदार की बात करने लगा है। हमें यकीन है कि एक वक्त इस मुल्क में अगर हमारी जद्दोजहद तेज हो जाए तो बरादरान वतन अगर मैदान में आएंगे तो इस मुल्क की रहनुमाई आपके जुम्मे की जाएगी। आपके असलाफ जब इस मुल्क में आए थे, ताजिर बन के आए थे, अहलुल्ला बन के आए थे, बस्तियों की बस्तियों को इन्होंने अपने अखलाक किरदार, अपने ईमान के वजन से तलपट कर दिया। आज क्या इस अखलाक में, इस किरदार में इतनी ताकत नहीं है? खुदा की खत्म आखिरत तक ये किरदार में इतनी ताकत बाकी रहेगी? दूसरी जानिब हम बरादरान वतन से बात कहना चाहते हैं। आपने अन्ना हजारे की कोशिश आप देख रहे हैं, साबिक में मुख्तलिफ लोगों की कोशिशें आप देखते रहे हैं, या एक भय का वातावरण है। कोई कहता है कि भूख में जनता जल रही है, कोई कहता है कि भ्रष्टाचार गर्म हो रहा है, कोई कहता है कि निर्विचार बहुत बढ़ रहा है, कोई कहता है कि यहाँ हत्याएं बहुत होती जा रही है, कोई कहता है कि मातृ गर्भ में बच्चियों को जिंदा मार डाला जा रहा है, कोई कहता है कि रोज रोज नई नई हत्याएं होती हैं, और इस मुल्क में अखलाक का दिवालिया निकल गया है। कोई बेटी इस वक्त बाजार में जाकर घर को इज्जत के साथ लौटती हुई नजर नहीं आती, और मगरिब के फैशन की अलगार ने फैशन के नाम पर हमारी माशरती जिंदगी की चूने ढीली कर दी है, हमारे समाज को तहवारा कर दिया है। शराब के कारखानों ने यहाँ के नौजवानों को, लड़कों और लड़कियों को बाजारों में नंगे नाचने पर मजबूर कर दिया है। मल्टीनेशनल कंपनीज ने मुख्तलिफ नामों से मुख्तलिफ इशूज को बेस बनाकर मुख्तलिफ कल्चर्स को डेवलप करके अब तो एक नया कल्चर FDI के नाम पर, जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट के नाम पर जो लाकर यहाँ के पूरे निज़ाम को दिवालिया करने का चक्कर चलाया था। इससे पहले कई जमाने से इस मुल्क में यूरोपियन ने, MNCs ने इस मुल्क के माल पर, यहाँ की तालीम पर, यहाँ के हेल्थ पर,
यहाँ के वाटर सप्लाई पर, यहाँ के रोडों पर। हम समझ रहे हैं कि रोड हमारे काम के लिए बन रही है, हम समझ रहे हैं कि यूनिवर्सिटीज का बहुत तेजी के साथ जोर शोर हो रहा है, हम समझ रहे हैं कि तालीमी निजाम बढ़ रहा है। आपके लिए कुछ नहीं है, जिसके पास पैसा है उसकी गाड़ी नेशनल हाईवे पर दौड़ती है। आपके लिए कुछ नहीं है, जिसके पास पैसा है उसका बेटा वहां इंडियन बिजनेस मैनेजमेंट स्कूल में पढ़ता है, जिसके पास पैसा है उसके लिए फ्लैट अपार्टमेंट में मिलते हैं। आपके लिए इस दुनिया में, इस मुल्क में कुछ नहीं है। यहाँ तो उसको मिलता है जिसके हाथ में लाठी है। यहाँ तो वो लोग आगे जाते हैं जो लोगों को बेवकूफ बनाकर राज सिंहासन पर बैठते हैं। और दूसरी जानी मैं आपको बताऊं, इस मुल्क के अंदर माशी दिवालियापन, माशरती परखे उड़ा दिए, सोशल लाइफ को यहाँ इन लोगों ने चारों तरफ से इसको पछाड़ कर रख दिया। और खानदानी निजाम तो इतना अबतर और इतना तह वाला हो गया कि बूढ़े माँ बाप यूरोप की तरह से आज बिल मिलाने लगे हैं। इन सब के पसे पुश जो चीज नजर आती है, यहाँ की सियासी सूरत हाल है, यहाँ की सियासी सूरत हाल इतनी अनस्टेबल है, इतनी गैर मुस्तहकम है। इस सियासत को कोई मॉरलिटी इस मुल्क के अंदर नहीं है। ये सियासत इतनी अजीबोगरीब आधारित शय हो गई है कि लोग सियासतदान, सियासी पार्टियां जिन्हें कोई इस्तेहकाम हासिल नहीं है, वो अपने गठजोड़ के जरिए से इस मुल्क की आवाम को मुसलसिल गुज़िश्ता जब से मैं शऊर को आया हूँ 1977 से महसूस कर रहा हूँ कि मुसलसिल इस आवाम को गुमराह कर रही है, मुसलसिल हमारा आवाम को यहाँ पर धोखा दे रही है। और कभी ये एक ग्रुप आता है, कभी एनडीए आता है, कभी यूएफ आता है, कभी यूपीए आता है। इस मुल्क को कोई सियासी मजबूत मुस्तहकम क़ियादत हासिल नहीं है, ना किसी रियासत में हासिल है, ना नेशनल लेवल पर इस मुल्क को कोई ऐसी सॉलिड, ऐसी कंसोलिडेट और ऐसा कोई पावरफुल मरकज पॉलिटिकल सेंटर इस मुल्क को हासिल नहीं है। ये मुल्क ऐसा मालूम होता है कि पॉलिटिकल और इकोनॉमिकल सोशियो इश्यूज की बुनियाद पर ये टुकड़े टुकड़े होने के दहाने पर बैठा हुआ है, इसका कोई सहारा नहीं है। आप इन सियासतदानों ने आंखों में आंखें डाल के पूछिए, इन इंसानों के अखलाकी दाग को प्रवान चढ़ाने का क्या मैसेज तुम्हारे पास है? ये गिरती हुई इकॉनमी, सूद की लानत को बचाने के लिए तुम्हारे पास क्या क्राइटेरिया और क्या सिस्टम तुमने बना रखा है? यहाँ रोजाना औरतों के साथ जो ज्यादतियां और कत्ल और अत्याचार जो हो रहा है, इसको रोकने के लिए तुम्हारे पास क्या सिस्टम है? ये सोशल इनस्टेबिलिटी, अनइक्वलिटी जो इस वक्त इस मुल्क के अंदर है, इसको आप इक्वलिटी में और सिक्योरिटी में तब्दील करने के लिए आपके पास क्या सिस्टम है? तो कोई इस मुल्क में जवाब नहीं दे सकता। मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि नबी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेसत के बाद जमाना इससे बुरा था। वहां औरतें तो जिंदा दफन कर दी जाती थी, हत्याएं दिलवाले हुआ करती थी, शराब के रसिया बहुत थे, आपस में बहुत लड़ाई झगड़े होते थे, वहां सोशल और पॉलिटिकल वहां ताकतें बहुत ज्यादा थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रात में चोरी करने वाले डाकुओं को हाथ पकड़कर डाकू से रोका, शराब पीने वाले शराबियों को शराब की लानतें समझाकर उन्हें शराब पीने से बाज रखा। वो लोग जो अपनी लड़कियों को जिंदा दरगोर करते थे, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लड़की को जन्नत की जमानत बताकर, कभी माँ की हैसियत में कदमों के नीचे जन्नत दिखाकर उसकी खिदमत करना, उसकी हिफाजत करना, उसका पालना पोसना उसके लिए मुखद्दर कर दिया। और फिर ये कि माँ बाप की कदर दिखाकर जन्नत के वारिस चुने बया माशरे की गुर्बत को, इफलास को, भूखमरी को, और फिर एक मुफलिसुल हाल इस माशरे को दूर करने के लिए ज़कात, खैरात, सदकात, इंफाक के जज्बे को उभार कर माशरे के उन पसमानदा लोगों को, जो लोगों के पास गुलामी की जिंदगी गुजारते थे, वो गुलामी की जंजीरों को तोड़कर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बराबरी का एक माशरा कायम किया, औरतों को इज्जत अता की और फिर पोलिटिकल स्टेबिलिटी अता की, जान के दुश्मनों को माफ किया और इंसानों के अंदर समानता का एक पैगाम देकर दुखी इंसानियत को वहां चैन और सुकून से हमकिनार किया। तो सिरात में जाने का मौका नहीं है। मैंने कुरान मजीद की एक आयत पढ़ी थी, ज़हरल फसाद फिल बर्र वल बहर बिमा कसबत अयदी नास, समंदरों में, जमीन में, फिजाओं में हर तरफ आग लगी हुई है, हर तरफ शोरिश है। मैं मुल्क के लोगों को, भाइयों को बड़े दर्द के साथ कहना चाहता हूँ, आपने बहुत सारे सिस्टम्स को देखा है, पॉलिटिकल सिस्टम्स को देखा है, इकोनॉमिकल और सोशल सिस्टम्स को देखा है। हम आपको दावत देते हैं कि आप एक मरतबा इस्लाम के पॉलिटिकल सिस्टम को देखें, इस्लाम के इकोनॉमिकल सिस्टम को और सोशल सिस्टम को देखें। हमें यकीन है कि अगर आप खुले दिल के साथ अगर आप इसको पढ़ने समझने की कोशिश करेंगे
तो किसी एक बड़े भाई की कोशिश से यहाँ करप्शन दूर नहीं हो सकता। हम यकीन दिलाते हैं और दावा करते हैं कि अल्लाह ताला के दीन को इस मुल्क में लागू किया जाएगा। खुदा खौफी आखिरत के दिन की जवाबदेही की बुनियाद पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत की रोशनी में इस मुल्क को तमाम बुराइयों से पाक किया जा सकता है। यही हमारी दावत है, यही इस्लाम की दावत है। अल्लाह से मेरी दुआ है कि अल्लाह मुझे आपको इस मुल्क में दाइयाना किरदार अदा करने और इस मुल्क के लोगों को इसको समझने की तौफीक अता फरमाए। रब्बिर रहम व अंत खैरुर राहिम। ला इलाहा इल्लल्लाह।